ठीक है। तो और थोड़ा हवा डालने के बाद मालूम पड़ा कि यहाँ से हवा निकल रहा है। तो नॉर्मली अब मैं क्या करूँगा, देखो मैं थोड़ा खुराफाती दिमाग का ना, तो मैंने एक स्क्रू लिया। स्क्रू बोले वाला स्क्रू कौन डालता है टायर के अंदर। तो इस कैमरा को यहाँ रख देते हैं। राइट, सही एंगल पे, और ये ड्रिल, ये स्क्रू, लेट्स गेट टू इट। तो मैंने स्क्रू डाल दिया उसमें। फिर एक ग्लू है हमारे पास, इस ग्लू को इस स्क्रू के चारों तरफ लगा करके, और अब इस स्क्रू को पूरा अंदर डाल दें। और हवा निकाल दे टायर का पूरा। Why I'm taking out the air is so that there's no pressure on it, and let it get solid, everything get together, and then I'll use this compressor that I have. ये हवा निकल जाएगा, प्रेशर नहीं रहेगा उसके ऊपर। ये ग्लू लगाया स्क्रू के साथ, वो जम जाएगा अंदर। सूखने के बाद मैं ये यूज़ करूँगा जो कि कंप्रेसर से अटैच्ड है, और वापस इसके अंदर हवा भरेंगे। और उम्मीद करते हैं कि इतना देर तक तो हवा रहेगा जब तक कि इसको हम रिपेयर कराने के लिए ले जाएं। So once I reach the repair shop, then they will permanently fix that, or they'll change the tire. But the good thing is I don't have to take out the whole tire and then try to get another car, put everything in that other car and take it to the store. So real quick fix. I hope this helps. चलो, यहाँ से हवा नहीं आ रहा है अभी। ओके, अगर इंटरेस्टेड हो कि हाउ डज द compressor looks, here's the compressor attached with the wire on the plug there, and this is the handle.